हेलो फ्रेंड, तो आज हम जेब्रानिक्स का जेबएस को अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे इसमें क्या-क्या है। तो पहले देख सकते हैं इसमें ये सारा फीचर्स दिया गया है। आप पॉज़ करके देख सकते हैं। तो पहले मैंने उसको बॉक्स से ओपन कर दिया था, तो ये इस प्रकार से सामने से दिखता है। तो इसके साथ एक छोटा-सा वायरलेस माइक आता है जो कि चार्ज होता है और उसका साउंड क्वालिटी बहुत बढ़िया है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से दिखता है। तो आप देख सकते हैं ये सामने से इस प्रकार से दिखता है और ऊपर से इस प्रकार से और बैक साइड में इस प्रकार से दिखता है। तो चलिए फटाफट उसका साउंड टेस्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।